नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप सब। आज हम आपको बताएंगे कि डोमिनार 400 का ये मॉडल है और इसका हमने इंजन को नीचे उतार लिया है। तो इस बाइक में इंजन क्यों उतारने पड़ रहे हैं, आखिर क्या प्रॉब्लम आ रही है। तो इसकी जो प्रॉब्लम है, ये न्यू वाले ये मॉडल है, यूजी वाला मॉडल है, अपसाइड डाउन इसका शॉकर है। तो इसमें प्रॉब्लम क्या है, इसका जो इंजन होता है उसमें एक हेड लगता है और हेड इसका आवाज़ करने लग जाता है बाल। तो हमने इसका ये इंजन खोला है पूरा, यह आप देख पा रहे हैं, यहाँ पे इंजन खुला हुआ है और इसके अंदर एक हेड है वो भी हमने अलग कर लिया है। ये वाला जो हेड है हम आपको दिखाएंगे। अभी हमने पूरा हेड खोल रखा है। इस हेड में प्रॉब्लम क्या आती है, हेड के अंदर 4 बाल लगते हैं और बाल में ही एक गाइड होता है जिसको हम बाल गाइड बोलते हैं। तो बाल गाइड कट जाता है, तो जिसकी वजह से ये हेड में आवाज़ आना स्टार्ट हो जाती है। तो हम आपको दिखाएं तो गाइड जैसे हल्का सा बाल आगे पीछे हम करेंगे तो ये हिलेगा। तो इस तरीके से आप देख रहे हैं ना, इसके जो बाल की जो गाइड है वो कट चुकी हैं और नया गाइड इसमें डलता नहीं है, सीधा ही इसके लिए आपको हेड रिप्लेस करना पड़ेगा। तो नया हेड हमने ले लिया, ये वाला जो आप देख पा रहे हैं, नया हेड लिया पूरा। तो नया हेड, इसमें सिम सिस्टम इसके अंदर होता है। तो सिम सेट करने से भी आवाज़ बंद ना हो रही, तो इसके जो बाल की जो गाइड है वो कट चुकी थी, जिसकी वजह से हमने ये नया हेड चेंज करना पड़ा। तो हेड जो है इसका ये चेंज कर दिया पूरा। इसको हम फिट करेंगे वो भी आपको बताएंगे। और इसके अंदर जो बाल हैं वो भी हम नए लगाएंगे, चारों वाल ये आप देख पा रहे हैं, चारों वाल ये नए लगाएंगे इसके अंदर। और दोस्तों ये कितने का पड़ा वो भी आपको बताता हूँ। तो इस हेड का जो प्राइस है आपको दिखाएं यहाँ पे, तो 6203 रुपये इसकी ये कॉस्ट है। आपको ये देखें, इसका जो पार्ट नंबर है DT511032। तो 6203 रुपये का ये हेड पड़ेगा और कस्टमर का चार्जेस नहीं लगेगा, ये वारंटी में ही चेंज होगा। तो ज़्यादातर आप अपना दिखाएं तो कंपनी में ही दिखाएं। और ये ओल्ड वाली मॉडल है, इसका भी हमने इंजन खोला हुआ है। ये वाइट स्मोक कर रही थी, जिसकी वजह से इसका सिलेंडर में जो पिस्टन होता है वो ख़राब हो चुका था। तो इस ओल्ड वाली का हम चेंज करेंगे। इस वाली बाइक में क्या है, ओल्ड वाली में हेड की प्रॉब्लम नहीं आती है, ना सिम की प्रॉब्लम आती है, अदरवाइज ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं आती है। और न्यू वाले में ऐसी ज़्यादा प्रॉब्लम आती है। कई बाइकों के हमने ये हेड चेंज कर चुके हैं जो न्यू मॉडल है। ओल्ड वाली में ऐसा नहीं किया है, 1-2 बाइक का इंजन किया हमने। तो न्यू वाली आप देख पा रहे हैं यहाँ पे, जो 2019 का मॉडल था इसका, और हेड का जो है सिस्टम। अब दोस्तों इसका हम आपको बताएंगे कि हेड को कैसे फिट किया जाता है। तो इसके अंदर बाल लगाए जाएंगे। बाल लगाने से पहले हम आपको बताएं कि सील जो वगैरह इसके अंदर लगती हैं, सील भी इसके अंदर चेंज कर दें। 4 सील इसके अंदर लगेंगी, बाल सील बोलते हैं इसको, वो आप चेंज कर दें। और जो हेड के जो बाल हैं वो आप ग्राइंड करा दें। तो हमने इसको अभी क्या है, ग्राइंड वगैरह करा के सारा कुछ रेडी कर रखे हैं बाल। अब इसको हम फिट करेंगे। तो फिट करेंगे तो आपको बताएंगे कि इसके अंदर जो साइज़ होता है, सिम का जो साइज़ वो कितना रखना होगा। तो अभी हम इसके जो बाल को वो फिट करते हैं। चारों बाल लगाने के बाद अब आपको दिखाएं, 4 बाल लग जाएंगे इसके अंदर। वो नॉर्मल तरीके से लगते हैं जैसे अदर बाइक में लगाए जाते हैं, उस तरीके से ही आप 4 बाल को फिट कर सकते हैं। इसके बाद जो सिम होती है, सिम को सेट करने का जो साइज़ है वो आपको बताऊं मैं, कि जो इनलेट का है वो 8 से 12 mm का होता है और जो एग्जॉस्ट का है वो 13 से 17 mm का होता है। तो आपको करना क्या है, जो इनलेट वाला है वो 8 के mm के आसपास रख दें और जो एग्जॉस्ट वाला है वो आपको तकरीबन 13-14 के आसपास रख सकते हैं। इस तरीके से आप सिम का जो साइज़ है वो आप रख सकते हैं। और नए वाला जो हेड आपको देख पा रहे हैं, इसमें कोई भी पार्ट है जो आपको अलग से नहीं मिलता है, सिर्फ खाली हेड ही मिलता है आपको। अदरवाइज जो आप देख पा रहे हैं इधर की जो मैनीफोल्ड रबड़ है, ये भी आपको पुरानी ही लगानी होगी। जो सेंसर निकले हुए हैं वो भी आपको पुराने लगाने हैं। और कैम वगैरह कुछ भी साथ में नहीं आता है। और जब भी आप अपना हेड वगैरह रिप्लेस कर रहे हैं या खोल रहे हैं तो गैसकेट जो हेड की वो चेंज कर दें। गैसकेट जो है 4,447 रुपये का गैसकेट आएगा, वो ज़रूर चेंज कर दें ताकि ये लीकेज की संभावना ना रहे। कभी कभी क्या होता है, गैसकेट ख़राब होने की वजह से कूलेंट का लीकेज की प्रॉब्लम आ जाती है, कूलेंट कम होने की भी प्रॉब्लम आ जाती है। तो ये वाला पार्ट को ज़रूर रिप्लेस कर दें। तो हमने ये फिट कर दिया पूरा हेड, इसमें आप देख पा रहे हैं यहाँ पे लगा दिया है। सिम को भी सेट कर दिया है, टाइम को भी सेट कर दिया है। इनलेट वाले को भी और एग्जॉस्ट वाले को, दोनों को सिम सेट करके हमने इसको फिट कर दिया है। अब इसको हम फिट करते हैं और बाइक पर चढ़ाएंगे इसके बाद। और आप देख पा रहे हैं यहाँ पर टाइमिंग चेन वगैरह हमने इसके अंदर नई डाल दी है ताकि इसके अंदर कोई भी आवाज़ ना आए।
तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा लाइक एंड सब्सक्राइब अवश्य कीजिएगा। और अगर आपको कोई प्रॉब्लम लगती है इससे संबंधित बाइक से तो आप कमेंट अवश्य कीजिएगा। अगर आपको लगता है कि आपकी बाइक सही नहीं हो रही है तो कमेंट करके आप 100% लिखिएगा, मैं आपको जवाब दे दूँगा। तो वीडियो बने रहने के लिए धन्यवाद और लाइक एंड सब्सक्राइब अवश्य कीजिएगा। थैंक यू।